आज हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। यानी कि अगर आपको व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर साउंड नहीं आता है, यानी कि नोटिफिकेशन की आवाज़ नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें आइए जान लेते हैं। तो इसके लिए सेटिंग्स को ओपन करिए, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा यहाँ पर ये वाला ऐप्स का ऑप्शन, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। आपके फ़ोन के यहाँ पर सारे एप्लीकेशंस आएंगे। अब नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं व्हाट्सएप को, और उसके बाद व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। नीचे आकर आपको मिलेगा नोटिफिकेशंस, इस पे आप क्लिक करिए। नोटिफिकेशंस पे क्लिक करके अगर आपका ये वाला ऑप्शन चालू नहीं है, शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन, तो इसे चालू करिए। उसके बाद नीचे आपको मिलेगा अलाउ प्लेइंग साउंड। अगर आपका ये ऑप्शन चालू नहीं होगा तो इस ऑप्शन को यहां से चालू करिए। इस ऑप्शन को चालू करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आपका व्हाट्सएप नोटिफिकेशन में साउंड आना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर एक और सेटिंग्स करिए। इसके लिए व्हाट्सएप को ओपन करिए और ओपन करने के बाद ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पे क्लिक करिए। नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए। ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करके रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पे क्लिक करिए। रीसेट पे क्लिक करिए। ये करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आपका व्हाट्सएप नोटिफिकेशन में साउंड आने लग जाएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।